हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आई विश यू ऑल द बेस्ट ऑन द ओकेजन ऑफ गणेश फेस्टिवल। फ्रेंड्स, टुडे वी आर गोइंग टू स्टडी योर क्लास 10 मैथमेटिक्स रिवीजन ऑन क्वाड्रेटिक इक्वेशन। सो फ्रेंड्स, इन द प्रीवियस सेशन वी ऑलरेडी स्टडी दिस चैप्टर। नाउ टुडे वी आर गोइंग टू टेक रिवीजन on sub topics. Okay, so friends, you are already familiar with the quadratic equation. आप लोग quadratic equation जानते हैं। quadratic equation का general form क्या है ये आप लोग को पता है? What is the general form of quadratic equation? General form of quadratic equation is ax bar plus bx plus c is equal to 0, where A is not equal to 0 and A, B, C are all are real number. Okay, such a form of equation is called quadratic equation. Yeah, jo equation is form mein hota hai usko bolte quadratic. Quadratic equation means left side mein jo hota hai wo quadratic polynomial hota hai. Aur quadratic polynomial yadi hum log equate karte 0 ke sath, then we get a quadratic equation. Okay. या ऐसे भी लिख सकते, द इक्वेशन ऑफ द फॉर्म पी एक्स इज इक्वल टू 0, वेयर पी एक्स इज अ क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। इज व्हाट? इट इज अ क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। ये एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल होती है और उसको यदि इक्वेट करते हम 0 के साथ, देन वी गेट अ क्वाड्रेटिक इक्वेशन। और क्वाड्रेटिक इक्वेशन का जनरल फॉर्म हमने देख लिया है। ओके, तो इसके नाउ नेक्स्ट इज व्हाट इज बाय सॉल्यूशन ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन। तो सॉल्यूशन ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्या होता है? तो हमने ऑलरेडी देखा है कि जो वैल्यू वेरिएबल की वैल्यू, सपोज क्वाड्रेटिक इक्वेशन में वेरिएबल एक्स है, तो वो एक्स की वैल्यू यदि हम लोग कोई भी रियल नंबर से रिप्लेस करते हैं, और रिप्लेस करने के बाद यदि आपका लेफ्ट साइड और राइट साइड इक्वल आता है, सेम आता है, then the value of variable is called a solution of quadratic equation. For example, जैसे कि अभी ये एक quadratic equation दिया गया है, 2x square minus 3x plus 1 is equal to 0. इसमें यदि हम लोग x replace करते हैं 1 से, तो 1 replace किया तो आपका left side क्या होता है? What is your left side? Your left side is 2x minus 3x plus 1 है, उसमें x replace करते हैं 1 से, यानी कि put x is equal to 1. Put किया तो क्या होगा? 2x square यानी कि 2 into x की जगह 1 put किया, 1 square minus 3x यानी कि 3 into 1 plus 1 as it. After simplifying what we get? 1 square is 1 and into 2 यानी कि we get here 2, first term your 2 minus 3 into 1 is 3 and plus 1. ये 2 plus 1 आपका 3 हो गया और ये minus 3 will becomes cancel यानी कि we get 0. So and that is nothing but your RHS. और ये आपका क्या है? RHS है। इसका मतलब LHS is equal to RHS, यानी कि लेफ्ट हैंड साइड और राइट साइड इक्वल हो गए। इसका मतलब ये जो x is equal to 1 है, ये वैल्यू ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सेटिस्फाइड करता है। सो देन दिस वैल्यू ऑफ x यानी कि x is equal to 1 इज द सॉल्यूशन ऑफ दिस क्वाड्रेटिक इक्वेशन। सो वी से दैट 1 सॉल्यूशन, या वी कैन ऑल्सो से रूट। 1 is a root of the quadratic equation 2x square minus 3x plus 1. तो इसलिए ये 1 इसका root या solution है। तो इसी तरह हम लोग try and error method से कोई भी quadratic equation का solution find out कर सकते हैं। एक 1 method है। Okay? तो definition फिर से हम बोल रहे हैं क्या है solution का? If we put the value of variable in the LHS of given quadratic equation, and LHS become RHS. LHS में put करने के बाद LHS और RHS यदि same आता है, then the value of variable is called solution of given quadratic equation. तब वो जो variable की value होती है, उसको solution बोलते हैं, okay? या roots बोलते हैं। अभी इस equation में ये corresponding quadratic polynomial है ना? और ये जो quadratic polynomial का उसका zero भी one है। तो यानी कि इस quadratic equation में जो करस्पॉन्डिंग क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल होती है, उसका जीरो को ही उस इक्वेशन का रूट्स या सॉल्यूशन बोलते हैं। सो देयर वन इज द जीरो ऑफ दिस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल 2x² - 3x + 1।
So that's why it is also solution of this quadratic equation. Okay. Now we will take example. Find the roots of the following quadratic equation. अभी roots जो है वो try and error methods है. अभी method क्या है? How to find the solution या roots of the quadratic equation by factorization method से किसी तरह किया जाता है वो भी हम लोग देखने जा रहे हैं by factorization method. उसका example देखते हैं particularly. तो हमें एक quadratic equation दिया गया है. Okay? अभी first we compare this given equation with our standard form of quadratic equation. स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन याद है हमें क्या है एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी इज इक्वल टू सी. इसके साथ हम लोग ये दिया गया क्वाड्रेटिक इक्वेशन कंपेयर करते हैं एंड फाइंड द वैल्यू ऑफ ए बी सी. तो कंपेयर करने के बाद व्हाट इज वैल्यू ऑफ ए, ये आपको मिलता है ए मीन्स कोएफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर और वो आपका है रूट टू. सो वैल्यू ऑफ ए इज अंडर रूट टू. बी इज कोएफिशिएंट ऑफ एक्स, ये इज कोएफिशिएंट ऑफ एक्स फोर होता है. बी इज कोएफिशिएंट ऑफ एक्स और बी का वैल्यू यहाँ पे 7 करेक्ट. और सी इज अ कॉन्स्टेंट टर्म और कॉन्स्टेंट टर्म आपके 5√2. तो हमें इसी तरह ए बी सी की वैल्यू यहाँ पे मिल गई. ओके सो वी गेट हियर द वैल्यू ऑफ ए बी सी. ठीक है अभी हमें इसका फैक्टराइजेशन करना है. वहां पे जो कंसर्न करस्पॉन्डिंग जो क्वाड्रेटिक पॉलीनोमियल है उसका फैक्टराइजेशन करना है. और हम लोग ऑलरेडी 9 क्लास में फैक्टराइजेशन क्वाड्रेटिक पॉलीनोमियल का फैक्टराइजेशन किसी तरह किया जाता है वो ऑलरेडी पढ़ चुके हैं. इस साल भी हमने एग्जांपल देखे, ये एग्जांपल भी हमने लिया था. तो ए का वैल्यू आपका अंडर रूट टू है एंड इट इज अदर देन 1 एक के अलावा है. देन क्या करना है फाइंड फर्स्ट द प्रोडक्ट ऑफ ए एंड सी. ये ए और सी यानी कि कोएफिशिएंट ऑफ एक्स और कॉन्स्टेंट ऑफ इसका प्रोडक्ट पहले करना है. तो ये आपका है अंडर रूट टू, सी आपका है 5√2. ये प्रोडक्ट हो गया आपका अंडर टू इंटू अंडर टू टू हो गया यानी कि 5 × 2 यानी कि 10. सो इससे आपको मिल गया 10. नाउ हियर वी गेट प्रोडक्ट ऑफ ए सी इज इक्वल टू 10. ये 10 मिल गया. ओके अभी क्या करना है वी हैव टू फाइंड टू फैक्टर ऑफ 10. ये जो 10 है उसके दो फैक्टर फाइंड करना है किसी तरह सच दैट देयर प्रोडक्ट इज 10 यानी कि ये प्रोडक्ट ए सी का प्रोडक्ट एंड देयर सम इज बी, बी यानी कि कोएफिशिएंट ऑफ एक्स दैट इज 7 आना चाहिए. तो 10 कैसे दो फैक्टर फाइंड करना है जिनका प्रोडक्ट 10 और जोड़ 7 आना चाहिए. तो हम लोग इजिली बोल सकते हैं तो करेक्ट फैक्टर्स आपके है 5 2 या 2 5 या 2 5 2 करेक्ट. तो ये करेक्ट फैक्टर है, इनका दोनों का प्रोडक्ट देखिए 10 आता है जोड़ 7 आता है. सो दिस आर द करेक्ट फैक्टर. ओके नाउ हियर कोएफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर इज अदर देन 1 है तो क्या करना है स्प्लिट द योर मिडल टर्म. आपकी जो मिडल टर्म है 7x, ये मिडल टर्म है क्वाड्रेटिक पॉलीनोमियल की क्वाड्रेटिक इक्वेशन में जो मिडल टर्म है ये 7x है. वी हैव टू स्प्लिट दिस मिडल टर्म इन द फॉर्म ऑफ दिस टू फैक्टर 5 एंड 7. तो 7x हम लोग 5 और 2 के फॉर्म में लिखना है. तो किसी तरह लिखा जाता है फर्स्ट टर्म एज इट अंडर रूट 2x फॉर एज इट. हाउ टू राइट दिस 7x इन द फॉर्म ऑफ टू फैक्टर एज ए 5x प्लस 2x करेक्ट प्लस लास्ट टर्म जो है एज इट लिखना है 5√2 इज इक्वल टू राइट साइड आपका 0. तो इसी तरह हमने ये मिडल टर्म जो है स्प्लिट किया है. ओके मिडल टर्म स्प्लिट किया है इसी तरह. अभी क्या करना है मेक द ग्रुप ऑफ 2 2, दो दो का ग्रुप बनाना है. पहले फर्स्ट 2 का एक ग्रुप बनाए, फर्स्ट ये 2 टर्म है उसका एक ग्रुप बनाना है और लास्ट वाले जो 2 टर्म है उनका एक ग्रुप बनाना है. नाउ सी इन अ फर्स्ट ग्रुप व्हाट इज अ कॉमन. पहले ग्रुप में आपको कॉमन दिखाई जा रहा है, क्या दिखाई जा रहा है एक्स कॉमन है. सो वी कैन टेक एक्स कॉमन हियर, एक्स कॉमन ले लिया. एक्स कॉमन निकालने के बाद यहाँ पे आपका बच जाता है अंडर रूट 2 × x प्लस यहाँ पे बच जाता है 5. ओके नाउ सी इन अ सेकंड ग्रुप. सेकंड ग्रुप में कॉमन हमें दिखाई दे रहा है रूट 2, क्योंकि 2 हम लिख सकते हैं रूट टू इंटू रूट टू लिख सकते हैं, यानी कि रूट 2 फर्स्ट टर्म में सेकंड में भी रूट 2 है. तो वी कैन टेक हियर रूट 2 कॉमन. रूट 2 कॉमन निकाल लिया तो 2 में से रूट 2 कॉमन निकाल लिया तो आपका ये 1√2 बच जाता है इंटू एक्स प्लस यहाँ पे बच जाता है आपका 5 = 0 एज इट. तो कॉमन यहाँ पे इसी तरह निकालना है कि ये जो ब्रैकेट है यहाँ पे ये दोनों ब्रैकेट सेम आना चाहिए, इसी तरह कॉमन निकालना है. ओके नाउ सी हियर अभी देखिए इस एक्सप्रेशन में ये जो स्टेप है इसमें
ये जो ब्रैकेट है अंडर रूट टू एक्स प्लस फाइव, या फिर दोनों जगह कॉमन है, सेम है, तो क्या करना है, ये कॉमन निकालना है। तो ये ब्रैकेट कॉमन निकाल ले, अंडर रूट टू प्लस फाइव कॉमन निकालने के बाद ये जो आपका फर्स्ट टर्म है इसमें से ये ब्रैकेट कॉमन निकाल ले तो आपका बच जाता है एक्स, तो यहाँ पे रहेगा एक्स। उसी तरह प्लस, यहाँ पे ये ब्रैकेट हमने कॉमन निकाल लिया तो आपका बच जाता है रूट टू, प्लस रूट टू इज इक्वल टू जीरो। नाउ हियर प्रोडक्ट ऑफ टू ब्रैकेट इज जीरो, ये दो का प्रोडक्ट जीरो है, इसका मतलब एक तो फर्स्ट ब्रैकेट जीरो होना चाहिए नहीं तो सेकंड, तो यानी कि फर्स्ट ब्रैकेट यानी कि अंडर रूट टू प्लस अंडर रूट टू एक्स प्लस फाइव इज इक्वल टू जीरो और एक्स प्लस अंडर रूट टू इज इक्वल टू जीरो। नाउ सिंपली सॉल्व इट, या फिर हमें दोनों लीनियर इक्वेशन मिल गए, हम दोनों इक्वेशन सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पे अभी देखिए ये अंडर रूट टू प्लस फाइव इज इक्वल टू जीरो, पहले क्या करना है, फाइव ट्रांसफर करना है, फाइव ट्रांसफर किया तो क्या होगा, अंडर रूट टू एक्स इज इक्वल टू प्लस फाइव बिकम माइनस फाइव, देन ट्रांसफर अंडर रूट टू, सो वी गेट एक्स इज इक्वल टू माइनस फाइव अपॉन अंडर रूट टू। तो यहाँ पे एक्स का वैल्यू हमें मिल जाता है माइनस फाइव अंडर रूट टू। उसी तरह यहाँ पे ये अंडर रूट टू ट्रांसफर किया तो एक्स इज इक्वल टू दिस प्लस अंडर रूट टू बिकम माइनस अंडर रूट टू, सो वी गेट हियर एक्स इज इक्वल टू माइनस फाइव अपॉन रूट टू और एक्स इज इक्वल टू अंडर रूट टू, एंड दिस वैल्यूज ऑफ एक्स यानी कि माइनस फाइव अपॉन अंडर रूट टू एंड अंडर रूट टू आर द रूट्स और सोल्यूशन ऑफ गिवन क्वाड्रेटिक इक्वेशन। तो इसी तरह कोई भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन के सोल्यूशन हम लोग फाइंड आउट कर सकते हैं, करना है। ओके, इफ यू हैव एनी डाउट देन यू कैन कॉन्टेक्ट मी। नाउ वी विल से नेक्स्ट एग्जाम्पल, दिस इज अ वर्ड प्रॉब्लम, फाइंड द टू कंजुगेटिव पॉजिटिव इंटीजर्स कॉमा सम ऑफ हुज स्क्वायर इज 365। ऐसे दो कंजुगेटिव, कंजुगेट यानी कि लगत वाले पॉजिटिव इंटीजर हमें फाइंड करना है जिनका सम ऑफ हुज स्क्वायर इज 365, उनका स्क्वायर का जोड़ 365 है, तो ये दो नंबर फाइंड आउट करना है। तो हमें दो नंबर पता नहीं वो हम लोग मानते हैं, अरे यदि एक नंबर हमने मान लिया तो उसका कॉन्जिक्यूट यानी कि प्लस वन होता है ना, कॉन्जिक्यूटिव पॉजिटिव इंटीजर में नेक्स्ट नंबर यानी कि सक्सेसर वन से बड़ा होता है। तो सपोज वन इंटीजर हमने वन पॉजिटिव इंटीजर एक्स मान लिया तो उसका नेक्स्ट क्या होगा, प्लस वन यानी कि एक्स प्लस वन। तो ये दो पॉजिटिव इंटीजर हमने मान लिया, पहला एक्स दूसरा एक्स प्लस वन। ना अकॉर्डिंग टू कंडीशन, कंडीशन क्या दी गई है कि उनका सम ऑफ द हुज स्क्वायर इज 365, उनका स्क्वायर का जोड़ 365 यानी कि पहला नंबर आपका एक्स है उसका स्क्वायर प्लस दूसरा एक्स प्लस वन है उसका स्क्वायर इज इक्वल टू 365। ओके, नाउ सिंप्लीफाई करना है इसको, एक्स स्क्वायर एज इट, अभी यहाँ पे एक्स प्लस वन ब्रैकेट स्क्वायर का एक्सपेंशन करना है, एक्सपेंशन किया तो एक्स स्क्वायर प्लस टू एक्स प्लस वन इज इक्वल टू राइट साइड 365। सिंप्लीफाई करना है, एक्स स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर हो गया आपका टू एक्स स्क्वायर प्लस टू एक्स प्लस वन एज इट, ये 365 जो राइट साइड वाला लेफ्ट साइड में ट्रांसफर किया तो इट बिकम माइनस इज इक्वल टू राइट साइड में क्या हो गया जीरो। नाउ दिस टू एक्स स्क्वायर एज इट प्लस टू एक्स एज इट और वन प्लस माइ वन वन प्लस है और माइनस 365 है उनका जोड़ माइनस 364 इज इक्वल टू जीरो। अभी इस इक्वेशन को थ्रू आउट हम दो से डिवाइड कर सकते हैं, तो करना है दो से डिवाइड किया तो क्या होगा, एक्स स्क्वायर प्लस एक्स माइनस दो से डिवाइड किया तो 182 इज इक्वल टू जीरो, एंड दिस इज योर क्वाड्रेटिक इक्वेशन, और यहाँ पे हमें ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन मिल रहा है। अभी एक्स का वैल्यू फाइंड करना है यानी कि हमें ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करना होगा, उसका सॉल्यूशन निकालना होगा, तो हम लोग इसका सॉल्यूशन निकालते हैं। तो यहाँ पे ए का वैल्यू आपका क्या है, ए मीन्स कोएफिशिएंट ऑफ एक्स बार वन है, बी का वैल्यू वन है, सी का वैल्यू माइनस 182 है, ए का वैल्यू वन है यानी कि अदर देन वन है। ओके, ए का वैल्यू वन है यानी कि अदर देन वन है। ओके, तो आपका ए का वैल्यू यहाँ पे वन है, बी का वैल्यू भी वन है और सी का वैल्यू जो है माइनस 182 है। ओके, तो ए का वैल्यू यदि अदर देन वन है तब ए इंटू सी करने की आवश्यकता नहीं, वी हैव टू फाइंड डायरेक्टली द टू फैक्टर ऑफ सी, सी के ऐसे दो फैक्टर फाइंड करना है जिनका प्रोडक्ट जो है सी आपका है माइनस 182 है, इसके ऐसे दो फैक्टर फाइंड करना है, प्रोडक्ट
माइनस 182 आना चाहिए और जोड़ बी यानी कि 1 आना चाहिए। तो विचार द करेक्ट फैक्टर्स, प्लस 1 आना चाहिए। प्रोडक्ट माइनस, इसका मतलब प्रोडक्ट माइनस है, इसका मतलब कोई तो भी वन एक नंबर माइनस है। और हमें जोड़ प्लस चाहिए, इसका मतलब उसमें जो बड़ा नंबर होगा उसका साइन प्लस होगा, छोटा का माइनस। तो ऐसे कौन से दो नंबर है जिनका प्रोडक्ट 182 है? तो करेक्ट फैक्टर्स आर 40 माइनस 13। देखिए ये दोनों का प्रोडक्ट माइनस 182 है या नहीं, चेक कीजिए उनका दोनों का जोड़ प्लस 1 है या नहीं है। प्लस 14 माइनस 13 1 होता है। सो करेक्ट फैक्टर्स आर प्लस 14 माइनस 13, करेक्ट। अभी यहाँ पे कोएफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर जो है 1 है, एंड कोएफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर यदि 1 है तो हम लोग उसका फैक्टराइजेशन डायरेक्टली करना है एक्स वेरिएबल, क्योंकि इसमें वेरिएबल एक्स है। तो एक्स पहला आपका फैक्टर है प्लस 14, यानी कि एक्स प्लस 14 इंटू दूसरा एक्स, दूसरा फैक्टर आपका माइनस 13 है, एक्स माइनस 13 इज इक्वल टू 0, यानी कि एक्स प्लस 14 इंटू एक्स माइनस 13 इज इक्वल टू 0, ये इसका फैक्टराइजेशन हो गया। ओके, अभी उनका दोनों का प्रोडक्ट 0 है, इसका मतलब एक तो पहला ब्रैकेट यानी कि एक्स माइनस 13 0, या नहीं तो एक्स माइनस 14 0 है, एक्स प्लस 14, सो यहाँ पे सॉरी प्लस 14 है, एक्स माइनस 13 इज इक्वल टू 0 या एक्स प्लस 14 इज इक्वल टू 0। सो एक्स इज इक्वल टू दिस माइनस 13 बिकम प्लस 13, एंड हियर एक्स इज इक्वल टू दिस माइनस 14, प्लस 14 बिकम माइनस 14, या फिर एक्स आपका क्या होगा माइनस 14 होगा। ओके, क्योंकि हमें प्रोडक्ट नेगेटिव चाहिए, करेक्ट। तो हियर योर वैल्यू ऑफ एक्स इज इक्वल टू 13 या एक्स इज इक्वल टू माइनस 14, ये माइनस 14 है। ओके, बट एक्स इज इक्वल टू माइनस 14 ये जो है इम्पॉसिबल है, क्योंकि निगेटिव या पॉजिटिव इंटीजर बोला है, एक्स क्या है, इट इज अ पॉजिटिव इंटीजर, सो इट इज इम्पॉसिबल। सो देयर फॉर एक्स इक्वल टू 13। तो एक्स यदि 13 है तो अनदर नंबर क्या होगा आपका, थर्टीन प्लस वन या थर्टीन प्लस वन, ये इधर पुट किया, थर्टीन प्लस वन यानी कि 14, अनदर नंबर इज 14। वन नंबर एक्स है, ओके, एक्स हमने एक्स की वैल्यू 13 और एक्स की वैल्यू आपकी आ गई माइनस 14, बट इट इज इम्पॉसिबल बिकॉज एक्स क्या है, इट इज अ पॉजिटिव इंटीजर, सो एक्स नेवर नेगेटिव नंबर, सो एक्स इज इक्वल टू 13। तो वी गेट योर फर्स्ट नंबर एक्स इज इक्वल टू 13, एंड अनदर नंबर आपका एक्स प्लस 1 है यानी कि 13 प्लस 1, एंड दैट इज इक्वल टू 14, सो अनदर नंबर इज 14। सो रिक्वायर्ड नंबर्स आर 13 एंड 14। ओके, तो इन दिस वे वी विल सॉल्व दिस प्रॉब्लम। नाउ फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट टॉपिक इज क्वाड्रेटिक फॉर्मूला एंड नेचर ऑफ द रूट्स। क्या है, हमने देखा है यदि क्वाड्रेटिक इक्वेशन का ये जनरल फॉर्म है, हमें पता है इज नॉट इक्वल टू 0, ए बी सी आर रियल नंबर, दिस इज अ क्वाड्रेटिक इक्वेशन। ओके, तो डिस्क्रिमिनेंट, डिस्क्रिमिनेंट का क्या फॉर्मूला है, डिस्क्रिमिनेंट द वैल्यू ऑफ बी स्क्वायर माइनस 4ac, द वैल्यू ऑफ बी स्क्वायर माइनस 4ac, दिस वैल्यू इज कॉल्ड डिस्क्रिमिनेंट। इसको क्या बोलता है, डिस्क्रिमिनेंट, एंड डिस्क्रिमिनेंट इज जनरली डिनोटेड बाय लेटर डी, और इसको स्मॉल डी या कैपिटल डी से भी डिनोट कर सकते हैं। तो इसलिए हमें डी का फॉर्मूला, डिस्क्रिमिनेंट का फॉर्मूला, डी का फॉर्मूला मिलता है डी इज इक्वल टू बी स्क्वायर माइनस 4ac। तो ये डिस्क्रिमिनेंट का फॉर्मूला याद रखना आप लोग, डी इज इक्वल टू बी स्क्वायर माइनस 4ac। कभी कभी 1 मार्क्स के लिए आ सकता है, आप लोगों को क्वाड्रेटिक इक्वेशन दिया जाएगा, उससे डिस्क्रिमिनेंट फाइंड करो, फाइंड द वैल्यू ऑफ डिस्क्रिमिनेंट। तो डिस्क्रिमिनेंट का फॉर्मूला है बी स्क्वायर माइनस 4ac। ओके, नाउ अभी यदि डी आपका, ये डिस्क्रिमिनेंट का वैल्यू यदि ग्रेटर देन 0 आता है, तो गिवन क्वाड्रेटिक इक्वेशन हैज रियल एंड डिस्टिंक्ट, तब ये जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन है उसके रूट रियल होते हैं और अनइक्वल, डिस्टिंक्ट यानी कि अनइक्वल, अनइक्वल होते हैं, एंड विच आर दिस, और ये होते हैं, ये फॉर्मूला है क्वाड्रेटिक फॉर्मूला, माइनस बी प्लस माइनस अंडर रूट ऑफ बी स्क्वायर माइनस 4ac अपॉन 2a। तो ये क्वाड्रेटिक फॉर्मूला याद रखना है, एक्स इज इक्वल टू माइनस बी प्लस माइनस अंडर रूट ऑफ बी स्क्वायर माइनस 4ac। यदि क्वाड्रेटिक इक्वेशन दिया जाता है तो हम लोग एक क्वाड्रेटिक फॉर्मूला से भी किसी भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन के रूट्स या सॉल्यूशन फाइंड आउट हम कर सकते हैं। ओके, तो ये फर्स्ट केस है,
If d is greater than 0, the roots are real and distinct, and roots are minus b plus minus under root of b square minus 4ac upon 2ac. Okay. सेकंड केस है, इफ डी इज इक्वल टू जीरो, यदि डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू आपकी जीरो आती है तो गिवन क्वाड्रेटिक इक्वेशन हैज इक्वल रूट्स, रियल एंड इक्वल होते हैं, दोनों रूट्स रियल भी होते हैं और इक्वल सेम होते हैं, एंड वो रूट्स क्या होता है, उसका फॉर्मूला है माइनस बी अपॉन टू ए, बोथ रूट्स आर इक्वल एंड इक्वल टू माइनस बी अपॉन टू ए, डायरेक्टली ये फॉर्मूला यूज करना है. यदि डी जीरो आ गए तो रूट्स आर माइनस बी अपॉन टू ए. तीसरा है If ओके तीसरा, इफ d इज लेस देन जीरो, यदि डिस्क्रिमिनेंट का वैल्यू लेस देन जीरो यानी कि निगेटिव आता है, डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू यदि निगेटिव आती है देन द गिवन इक्वेशन हैज नो रियल रूट, तो उस क्वाड्रेटिक इक्वेशन के रूट्स क्या होते हैं, रियल नहीं होते. ओके और रियल नहीं है यानी कि ये हमें नेक्स्ट हायर क्लासेस में है, d लेस देन जीरो है तो रूट्स आर रियल नॉट रियल, तो इमेजिनरी रूट्स होते हैं और वो आप लोग आगे प्रीवियस नेक्स्ट यानी कि हायर एजुकेशन में आप लोग पढ़ेंगे. ओके तो ये कंडीशन नेचर ऑफ द रूट्स इसी तरह हम लोग फाइंड आउट कर सकते हैं. फॉर एग्जांपल फाइंड द रूट्स ऑफ द क्वाड्रेटिक इक्वेशन अप्लाइंग द क्वाड्रेटिक फार्मूला. अभी इसके ऊपर रूट्स नेचर क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्वाड्रेटिक फार्मूला का यूज करके इसके रूट्स निकालना है. क्वाड्रेटिक फार्मूला हमने देखा है क्या है, रूट्स आर एक्स इज इक्वल टू माइनस बी प्लस माइनस अंडर रूट ऑफ बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी अपॉन टू ए, तो ये क्वाड्रेटिक फार्मूला का यूज करना है. तो पहले हम लोग ये दिया गया इक्वेशन जो है क्वाड्रेटिक इक्वेशन स्टैंडर्ड फॉर्म से कंपेयर करके ए बी सी का वैल्यू निकालना है. तो ये जो दिया गया इक्वेशन है ये कंपेयर करेंगे स्टैंडर्ड फॉर्म से. स्टैंडर्ड फॉर्म से कंपेयर किया तो ए का वैल्यू यानी कि कोएफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर आपका 4 है यहाँ पे, इसलिए का वैल्यू 4, बी क्या आपका 4√3 है, सी का वैल्यू 3 है. तो बाय क्वाड्रेटिक फार्मूला, क्वाड्रेटिक फार्मूला ये यूज करना है, एक्स इज इक्वल टू माइनस बी प्लस माइनस अंडर रूट ऑफ बी स्क्वायर माइनस 4ac अपॉन 2a, उसमें ए बी सी का वैल्यू पुट करना है. तो एक्स इज इक्वल टू माइनस बी का वैल्यू आपका है 4√3 पुट किया, प्लस माइनस अंडर रूट ऑफ बी का वैल्यू आपका है 4√3 उसका स्क्वायर, तो उसका स्क्वायर डायरेक्टली यहाँ पे 48 कैसे आता है देखिए, इसका स्क्वायर मीन्स 4 का स्क्वायर आपका 16 इंटू अंडर रूट 3 का स्क्वायर 3 एंड 16 इंटू 3 कितना होता है आपका 48, सो 4√3 का स्क्वायर 48, तो बी स्क्वायर का वैल्यू यहाँ पे 48 माइनस 4 इंटू ए सी, माइनस 4 इंटू ए आपका है 4 इंटू सी आपका 3, तो क्या होता है प्रोडक्ट 4 इंटू 4 16 इंटू 3 48, तो ए 4 ए सी का प्रोडक्ट 48. सो एक्स इज इक्वल टू दिस माइनस 4√3 एज इट प्लस माइनस अंडर रूट ऑफ 48, 48 में से 48 यानी कि 0, अंडर रूट 0 इज 0 होता है, तो ये वी गेट 0 अपॉन दिस 2 इंटू ए, 2 इंटू ए मीन्स 2 इंटू 4 8, करेक्ट अपॉन 8 एज इट, यानी कि यहाँ पे सिंप्लीफाई कर सकते हैं आप लोग, 4 वन जा 1, 4 टू जा 8, सो वी गेट व्हाट प्लस माइनस अंडर रूट 3 बाय 2, अंडर रूट 3 बाय 2, और हमें पता है कि डी यहाँ पे 0 है, तो ये दोनों रूट्स इक्वल है, इक्वल क्या होता है, इक्वल है माइनस अंडर रूट 3 बाय 2, सो बोथ रूट्स आर इक्वल एंड इक्वल टू माइनस अंडर रूट 3 बाय 2. तो इसी तरह हम लोग ये क्वाड्रेटिक फार्मूला का यूज करके भी किसी भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन के रूट्स या जीरो या सॉल्यूशन हम फाइंड आउट कर सकते हैं. ओके नाउ नाउ दिस इज इंपॉर्टेंट एग्जांपल, सच अ टाइप ऑफ प्रॉब्लम मे बी आस्क्ड इन योर बोर्ड एग्जामिनेशन, तो ये आप लोग एग्जाम्पल अच्छी तरह से करना है. तो क्या इक्वेशन है देखिए, फाइंड द रूट्स ऑफ द फॉलोइंग इक्वेशन. अभी ये जो इक्वेशन है 1 अपॉन एक्स प्लस 4 प्लस 1 अपॉन एक्स माइनस 7 इज इक्वल टू 11 अपॉन 30 वेयर एक्स इज नॉट इक्वल टू माइनस 4 एंड 7. अभी ये जो इक्वेशन है ये क्वाड्रेटिक के फॉर्म में नहीं है, तो हमें इसको रिड्यूस करना है क्वाड्रेटिक इक्वेशन के फॉर्म में बाय सम अरेंजमेंट, यानी कि सिंप्लीफाई करके हमें इसको क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाना है. तो किसी तरह किया जाता है, इसके अलग अलग स्टेप्स है. तो यहाँ पे क्या किया है, ये हमने इक्वेशन आपका इक्वेशन है 1 अपॉन
इक्वेशन है 1 upon x plus 4 minus 1 upon x minus 7 is equal to 11 upon 30। ये लेफ्ट साइड में क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से सब्ट्रैक्शन पहले कर सकते हम लोग, तो लेफ्ट साइड में सब्ट्रैक्शन करेंगे हम लोग क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड से। तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन 1 into x minus 7 आपका होगा x माइनस सेवन, माइनस 1 into x plus 4, तो माइनस 1 into x plus 4, माइनस 1 से ये x प्लस 4 को मल्टीप्लाई किया तो इनका दोनों का साइन चेंज होगा, माइनस 1 into x इट बिकम माइनस x, माइनस 1 into 4 इट बिकम माइनस 4, और डिनोमिनेटर में दोनों का प्रोडक्ट x प्लस 4 इंटू एक्स माइनस 7 राइट साइड एज इट। ओके नाउ सी दिस x प्लस x माइनस x कैंसिल हो गया, लेफ्ट साइड में आपका माइनस 7 और माइनस 4 इनका जोड़ होगा माइनस 11 अपॉन ये दोनों ब्रैकेट डिनोमिनेटर में एज इट राइट साइड एज इट। ओके नाउ अभी देखिए दोनों का न्यूमरेटर देखिए, न्यूमरेटर में 11 है तो हम लोग ये 11 कैंसिल कर सकते, कैंसल कर लिया तो यहाँ पे आपका बच जाएगा माइनस वन। ओके अभी हम लोग और इधर न्यूमरेटर में भी वन है, अभी क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से करेंगे हम लोग, तो ये एक्स प्लस फोर इंटू एक्स माइनस सेवन ये इसका न्यूमरेटर और इसका डिनोमिनेटर इसका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन वही आएगा, वन से मल्टीप्लाई किया तो वही आएगा एक्स प्लस फोर इंटू एक्स माइनस सेवन, और अभी ये क्रॉस मल्टीप्लिकेशन आपका ये माइनस वन इंटू थर्टी इसका प्रोडक्ट माइनस थर्टी। अभी यहाँ पे ये दोनों ब्रैकेट का प्रोडक्ट हम करते हैं तो हम लोग डायरेक्टली जो आइडेंटिटी हमारे पास x प्लस ए इंटू एक्स प्लस बी इसकी आइडेंटिटी, ये जो आइडेंटिटी है x एक्स प्लस ए इंटू एक्स प्लस बी ये प्रोडक्ट क्या होता है एक्स स्क्वायर प्लस इन ब्रैकेट ए प्लस बी इंटू एक्स प्लस ए बी ये आइडेंटिटी का हम लोग यूज करेंगे। ओके तो ये आइडेंटिटी का ये x प्लस ए इंटू एक्स प्लस बी इसके फॉर्म में x की जगह x है, a की जगह यहाँ पे प्लस फोर है, b की जगह आपका क्या है माइनस सेवन है। ओके तो ये प्रोडक्ट करते समय ये एक्स स्क्वायर यानी कि एक्स स्क्वायर एज इट फर्स्ट टर्म एज इट, यहाँ पे a प्लस बी इंटू एक्स, ए प्लस बी यानी कि ये दोनों ब्रैकेट की जो सेकंड टर्म है उनका जोड़, तो यहाँ पे फोर और माइनस सेवन इनका जोड़ कितना होगा माइनस थ्री इंटू ए एक्स एज इट, प्रोडक्ट इनका भी ए इंटू बी यानी कि फोर और माइनस सेवन इनका प्रोडक्ट फोर इंटू माइनस सेवन इज माइनस 28 राइट साइड आपका माइनस 30 एज इट। ओके आर यू अंडरस्टैंड दिस स्टेप्स, यहाँ पे ये दोनों का प्रोडक्ट आता है आपका एक्स स्क्वायर माइनस 3x माइनस 28। ओके नाउ सिंप्लीफाई अगेन एक्स स्क्वायर एज इट माइनस 3x एज इट, अभी ये प्लस 30 इधर आ गया, लेफ्ट साइड में आपका माइनस 30 था वो माइनस 30 राइट साइड से लेफ्ट साइड में आ गया था प्लस हो गया, यानी कि माइनस 28 प्लस 30 क्या होगा आपका प्लस 2, और ये माइनस 30 ट्रांसफर करने के बाद यहाँ पे कुछ नहीं बचता यानी कि जीरो है, तो राइट साइड आपका होगा जीरो। तो वी गेट हियर क्वाड्रेटिक इक्वेशन, तो यहाँ पे हमें ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन मिल गया एक्स स्क्वायर माइनस 3x प्लस 2 इज इक्वल टू जीरो, और इसका फैक्टराइजेशन करना आसान है क्योंकि एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट यानी कि ए की वैल्यू आपकी 1 है, b की वैल्यू आपकी माइनस 2 है सॉरी माइनस 3 है, और c की वैल्यू आपकी क्या है 2 है इस इक्वेशन में। ओके ओके नाउ a का वैल्यू 1 है तो वी हैव टू फाइंड द टू फैक्टर ऑफ c सच दैट देयर प्रोडक्ट इज c यानी कि प्लस 2 बट सम इज b यानी कि माइनस 3, तो दो के ऐसे दो फैक्टर चुनना है प्रोडक्ट प्लस और जोड़ाना चाहिए माइनस 3, तो कौन से फैक्टर हो सकते हैं माइनस टू और माइनस वन, देखिए प्रोडक्ट प्लस टू आता है जोड़ माइनस थ्री आता है, तो करेक्ट फैक्टर्स आर माइनस टू माइनस वन, सो वी कैन राइट डायरेक्ट फैक्टराइजेशन। तो इसका फैक्टराइजेशन डायरेक्ट करना है क्या होगा एक्स पहला फैक्टर एक्स माइनस टू इंटू दूसरा एक्स माइनस वन इज इक्वल टू जीरो, एक्स माइनस टू इंटू एक्स माइनस वन इज जीरो, हियर द ब्रैकेट ऑफ दिस टू ब्रैकेट इज जीरो, इसका मतलब एक तो फर्स्ट ब्रैकेट जीरो है नहीं तो सेकंड है यानी कि एक्स माइनस टू इज इक्वल टू जीरो और x माइनस वन इज जीरो, हमें क्या मिल गया हमें मिल गया x माइनस टू इज इक्वल टू जीरो और x माइनस वन इज जीरो, इसको सॉल्व करते हैं तो x इज इक्वल टू दिस माइनस टू बिकम प्लस टू और हियर x इज इक्वल टू माइनस वन बिकम प्लस वन, सो वी गेट 1 2 या 2 1 आर सॉल्यूशन ऑफ दिस गिवन इक्वेशन, तो 1 2 और 2 1 आर द सोल्यूशन ऑफ द गिवन इक्वेशन। ओके तो इसी तरह ये एग्जाम्पल सॉल्व करना है प्रैक्टिस करना है। नाउ
वर्ड प्रॉब्लम देखिए, उसी टाइप का प्रॉब्लम है। द सम ऑफ द रेसिप्रोकल ऑफ रेमान्स एज इन ईयर, ओके, सम ऑफ द रेसिप्रोकल, रेसिप्रोकल इसका रेमान्स एज 3 years एगो एंड 5 years फ्रॉम नाउ इज 1/3। सम किसका सम है जोड़े, रेसिप्रोकल किसका रेसिप्रोकल, 3 years पहले वाला एज और 5 years बाद वाला एज, इनका रेसिप्रोकल का जोड़ 1/3 दिया गया है। फाइंड हिज प्रेजेंट एज, तो हमें उसका प्रेजेंट एज निकालना है, पता नहीं है तो हम क्या कर रहे हैं, वो प्रेजेंट एज एश्यूम कर रहे हैं। सपोज रहमान का प्रेजेंट एज हम लोग एक्स ईयर मान लिया, सपोज रहमान्स प्रेजेंट एज इज एक्स ईयर मान लिया, ओके। तो 3 साल पहले रहमान का एज कितना होगा, अभी आपका एज सपोज 15 ईयर है, तो 3 साल पहले यानी कि 3 जो है माइनस कर रहा होगा यानी कि 12। तो इसी तरह अभी रहमान का एक्स है तो 3 साल पहले कितना होगा, एक्स माइनस 3। तो रहमान्स 3 years ago his age was x minus 3. Now after 5 years, रेमान का एज कितना होगा, एज हिज एज विल बी आफ्टर 5 year विल बी, यानी कि आपका अभी 15 है तो 5 साल के बाद आपका 20, यानी कि 5 ऐड कर आप लोग, तो उसी तरह रेमान का 5 साल के बाद होगा x प्लस 5 year, ओके। ना अभी कंडीशन क्या दिया गया है कि ये 3 साल पहले वाला एज और 5 साल पहले बाद वाला एज, इनका रेसिप्रोकल का जोड़ 1/3 है। आपका x माइनस 3 है तो इसका रेसिप्रोकल होगा 1/x-3, x प्लस 5 का रेसिप्रोकल 1/x+5 और उनका जोड़ 1/3, यानी कि हमें मिलता है 1/x-3 प्लस 1/x+5 इज इक्वल टू 1/3, इनका रेसिप्रोकल का जोड़ 1/3। तो ये जो है प्रीवियस एग्जांपल जो हमने सॉल्व किया उसी तरह का आ गया। अभी क्या करना है हमें, इसको ये जो इक्वेशन है ये क्वाड्रेटिक के फॉर्म में नहीं है, उसको क्वाड्रेटिक बनाना है बाय सिंप्लीफाइंग। तो सिंप्लीफाई करना है तो हम लोग लेफ्ट साइड में क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से एडिशन करेंगे, ये एडिशन है। तो 1 x + 5 यहाँ पे प्लस है, 1 x - 3 x - 3, 1 से मल्टीप्लाई किया तो x माइनस 3। डिनोमीटर में दोनों ब्रैकेट का प्रोडक्ट राइट साइड एज इट। अभी x प्लस एक्स इनका जोड़ होगा 2x, ये प्लस 5 - 3, ये प्लस 2 हो गया, डिनोमीटर एज इट इज इक्वल टू 1/3, ओके। नाउ अभी क्या करना है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे हम लोग, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, इनका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, ये क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, ये न्यूमरेटर और डिनोमीटर का प्रोडक्ट लेफ्ट साइड में और इसका डिनोमीटर और इसका न्यूमरेटर राइट साइड में, तो ये 3 × 2x + 2 इज इक्वल टू, ये दोनों ब्रैकेट रहेंगे, तो 3 × x + 2 इज इक्वल टू x - 3 × x + 5। सिंप्लीफाई करना है, 3 से इस ब्रैकेट को मल्टीप्लाई किया, 3 × 2x 6x प्लस 3 × 2 6, ये एक्सपांशन एक्स स्क्वायर, ओके। ये -3 और +5 इसका जोड़ होता है +2 × x, आइडेंटिटी का यूज करना है, और -3 × 5 का प्रोडक्ट -15, यहाँ पे हम लोग आइडेंटिटी का यूज करिए, ये प्रोडक्ट करना है, ओके। नाउ सिंप्लीफाई इट, अभी ये जो है लेफ्ट साइड को वाला 6x और +6 इधर ट्रांसफर कर दें, तो ट्रांसफर करने के बाद आप ये दोनों टर्म ट्रांसफर करें तो इधर आपका 0 बचेगा, ओके। ये आपको ऑलरेडी राइट साइड एक्स स्क्वायर प्लस 2x -15 है, तो ये 6x आपका -6x होगा, +6 आपका -6 होगा, तो एक्स स्क्वायर 0 इज इक्वल टू आपका ये एक्स स्क्वायर एज इट। अभी देखिए ये +2x है और ये -6x, इनका जोड़ हो गया -4x, ये -15 और -6 इनका जोड़ हो गया -21, तो आपका क्या गया एक्स स्क्वायर -4x - 21 और इधर 0 है, तो हमें यानी कि हमें इक्वेशन क्या मिल गया, एक्स स्क्वायर -4x - 20 इज इक्वल टू 0, तो ये इक्वेशन हमें मिल गया, एंड दिस इज योर क्वाड्रेटिक इक्वेशन। सो वी गेट हियर क्वाड्रेटिक इक्वेशन एक्स स्क्वायर -4x - 21 इज इक्वल टू 0। अभी इसको हम लोग फैक्टराइजेशन करके सॉल्व करते हैं, तो नाउ व्हाट इज वैल्यू ऑफ ए, ए आपका 1 है, बी आपका है -4, सी आपका है -21, ओके। और यहाँ पे ए का वैल्यू 1 है, यानी कि 1 यदि है तो क्या करना है, डायरेक्टली ये सी के दो फैक्टर फाइंड करना है, यानी कि -21 के ऐसे दो फैक्टर फाइंड करना है, प्रोडक्ट -1 - 21, देखिए जोड़ आना चाहिए -4, तो विच आर द करेक्ट फैक्टर्स, -7 + 3, देखिए प्रोडक्ट -21 आता है, जोड़ -4 आ रहा है, ओके।
करेक्ट। सो करेक्ट फैक्टर्स आर माइनस सेवन माइनस वन, माइनस सेवन प्लस थ्री। अभी यहाँ पे ए का वैल्यू वन है तो डायरेक्टली फैक्टराइजेशन करना है। पहला फैक्टर आपका होगा एक्स, पहला फैक्टर आपका है एक्स माइनस सेवन इंटू सेकंड एक्स, दूसरा प्लस थ्री है तो एक्स प्लस थ्री इज इक्वल टू राइट साइड में जीरो। नाउ प्रोडक्ट ऑफ दिस टू ब्रैकेट जीरो, दैट मीन्स आइदर फर्स्ट ब्रैकेट जीरो या सेकंड जीरो, यानी कि एक्स माइनस सेवन इज जीरो और एक्स प्लस थ्री इज इक्वल टू जीरो। अभी ये सॉल्व करना है तो एक्स इज इक्वल टू दिस माइनस सेवन बिकम प्लस सेवन और एक्स इज इक्वल टू दिस प्लस थ्री बिकम माइनस थ्री। सो वी गेट सेवन एंड माइनस थ्री आर द सोल्यूशन, सेवन एंड माइनस थ्री आर द सोल्यूशन ऑफ दिस इक्वेशन। ये जो इक्वेशन था उसका सोल्यूशन हमें ये इक्वेशन का सोल्यूशन मिल गया। ओके लेकिन यानी कि एक्स का वैल्यू, लेकिन एक्स हमने क्या माना है, एक्स इज द प्रेजेंट एज ऑफ रहमान, सो देयरफॉर वी गेट अ प्रेजेंट एज ऑफ रहमान। ओके एक्स इज नॉट इक्वल टू माइनस थ्री बिकॉज एज नेवर नेगेटिव, एक्स इज नॉट इक्वल टू माइनस थ्री बिकॉज एक्स क्या लिया, हमने एज लिया है और एज कभी भी किसी का नेगेटिव होता है क्या, नहीं होता है। सो एक्स इज माइनस थ्री इज इम्पॉसिबल, सो एक्स इज नॉट इक्वल टू माइनस थ्री, सो एक्स इज इक्वल टू सेवन। सो वी गेट रेमान्स प्रेजेंट एज इज इक्वल टू एक्स, दैट इज सेवन ईयर। सो इन दिस वे वी गेट अ सोल्यूशन आंसर। ओके नाउ फाइंड नेचर ऑफ द रूट्स ऑफ द फॉलोइंग इक्वेशन, इफ रियल रूट्स आर एग्जिस्ट देन फाइंड, क्या करना है इसका नेचर हमें बताना है। इक्वेशन दिया गया है टू एक्स माइनस थ्री एक्स प्लस फाइव इज इक्वल टू जीरो, नेचर बताने के लिए हमें डिस्क्रिमिनेंट फाइंड करना होगा। ओके तो हम पहले डिस्क्रिमिनेंट फाइंड करेंगे और डिस्क्रिमिनेंट का फॉर्मूला है, डी का फॉर्मूला क्या आपका बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी, इसलिए हमें ए बी सी का वैल्यू निकालना होगा। तो इसलिए हमें जो दिया गया इक्वेशन है वो स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन से कंपेयर करके हम लोग पहले ए बी सी का वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। तो वी विल कंपेयर हियर दिस गिवन इक्वेशन, गिवन क्वाड्रेटिक इक्वेशन विद स्टैंडर्ड फॉर्म। स्टैंडर्ड फॉर्म से कंपेयर किया तो ए का वैल्यू आपको मिल जाता है टू, बी का वैल्यू आपका है माइनस थ्री, सी का वैल्यू आपका फाइव, करेक्ट। अभी हम लोग डिस्क्रिमिनेंट निकालते हैं, डिस्क्रिमिनेंट का फॉर्मूला है बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी, डी डिस्क्रिमिनेंट इज डिनोटेड बाय डी, पुट हियर बी स्क्वायर, बी का वैल्यू आपका माइनस थ्री माइनस थ्री स्क्वायर माइनस फोर इंटू ए का वैल्यू टू इंटू सी का वैल्यू फाइव। सिंप्लीफाई करते हैं माइनस थ्री का स्क्वायर होगा नाइन और ये प्रोडक्ट आपका फोर इंटू टू इंटू फाइव माइनस फोर्टी एंड नाइन माइनस फोर्टी वन इट बिकम माइनस थर्टी वन। सो वी गेट हियर डिस्क्रिमिनेंट इज माइनस थर्टी वन यानी कि निगेटिव एंड इट इज लेस देन जीरो, निगेटिव नंबर जीरो से छोटा होता है। सो इसका मतलब क्या हो गया, डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू जो है वो माइनस थर्टी वन यानी कि लेस देन जीरो, डी इज लेस देन जीरो मिल गया एंड यदि डी लेस देन जीरो तो क्या होता है, सो गिवन क्वाड्रेटिक इक्वेशन हैज नो रियल रूट्स, सो देयरफॉर इसके रियल रूट्स नहीं है एंड रियल रूट्स नहीं है तो रूट्स निकालने की आवश्यकता नहीं है। ओके तो इसी तरह हम लोग नेचर के बारे में बोल सकते हैं, इसलिए हमें किसका क्या किसकी वैल्यू निकालनी होगी, डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू यानी कि बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी की, एंड यदि ये लेस देन जीरो आ गया तो नो रियल रूट्स एंड रियल रूट्स नहीं तो निकालने की आवश्यकता नहीं। लेकिन सपोज यदि डी का वैल्यू आपका जीरो आता है, जीरो आ गया तो क्या होता है, गिवन इक्वेशन हैज रियल रूट्स एंड इक्वल रूट्स। कैसे होते हैं, डी का वैल्यू यदि आपका जीरो आ गया तो रूट्स रियल होते हैं, रूट्स आर रियल एंड इक्वल, एंड इक्वल एंड इक्वल टू क्या होता है, एक्स इक्वल टू उसका फॉर्मूला है माइनस बी अपॉन टू ए, तो इसमें ए और बी की वैल्यू पुट करना है और दोनों इक्वल रूट सबको मिल जाएंगे। ओके तो ये इसका यूज करना है। कभी कभी आपका डी का वैल्यू ग्रेटर देन जीरो आ गया, डी का वैल्यू ग्रेटर देन जीरो आ गया तो जीरो यदि ग्रेटर देन जीरो आता है तो रूट्स क्या होते हैं, डिस्टिंग होते हैं, रूट्स आर रियल एंड डिस्टिंग, डिस्टिंग यानी कि अलग अलग, और उसका क्वाड्रेटिक फॉर्मूला है एक्स इज इक्वल टू माइनस बी प्लस माइनस अंडर रूट ऑफ बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी अपॉन टू ए, और ये क्वाड्रेटिक फार्मूला से वो रूट आप लोग फाइंड आउट कर सकते हैं या क्वाड्रेटिक फार्मूला का फैक्टराइजेशन का भी यूज किया तो भी चलेगा। तो इसी तरह हम लोग क्वाड्रेटिक इक्वेशन के रूट फाइंड कर सकते हैं, कब यदि रूट्स रियल और एग्जिस्ट है तो, रियल
एंड रियल एंड इक्वल है या रियल एंड डिस्टिंग है, यानी कि रूट्स एग्जिस्ट होते हैं, देन वी विल फाइंड इट. ओके, तो ट्राई योर सेल्फ. नाउ दिस टाइप ऑफ एग्जाम्पल्स आर वेरी इंपॉर्टेंट. दिस एग्जाम्पल मे बी आस्क इन योर एग्जामिनेशन फॉर 1 या 2 मार्क्स. क्या होता है, हमें एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन दिया जाएगा, जैसे कि एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन दिया गया है और इसको बोला है दिस इक्वेशन हैज इक्वल रूट, देन फाइंड द वैल्यू ऑफ के. द क्वाड्रेटिक इक्वेशन 2x² + kx + 3 इज इक्वल टू 0 हैज इक्वल रूट्स, देन फाइंड द वैल्यू ऑफ के. इस तरह का प्रॉब्लम आता है. तो यहाँ पे इक्वल रूट दिए और इक्वल रूट है तो डिस्क्रिमिनेंट यानी कि डी का वैल्यू आपका 0 होता है, तो उसका यूज करके हमें करना है. तो हमें पता है कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन यदि ये है तो डिस्क्रिमिनेंट का फॉर्मूला ये है, और ये इक्वल रूट है तो उसका वैल्यू 0 होता है. ओके, तो पहले हम लोग ये दिया गया क्वाड्रेटिक इक्वेशन स्टैंडर्ड फॉर्म से कंपेयर करके पहले ए बी सी का वैल्यू निकालना है. तो कंपेयर करेंगे हम लोग. सो वी फर्स्ट कंपेयर दिस इक्वेशन विद द स्टैंडर्ड फॉर्म एंड फाइंड द वैल्यू ऑफ ए बी सी. तो ये आपका क्या है, ए मीन्स कोएफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर 2 है, बी आपका के सी 3 है. ओके, ए बी सी मिल गया. अभी हमें दिया गया है कि गिवन क्वाड्रेटिक इक्वेशन हैज इक्वल रूट, देयरफॉर डी आपका क्या होगा, 0. डी मीन्स b² - 4ac = 0. ओके, उसमें वैल्यू पुट करना है. बी स्क्वायर मीन्स बी का वैल्यू आपका k² - 4 a² (2a) + c³ (4×2×3) = 0. के स्क्वायर एज इट, इसका प्रोडक्ट 24 - 24 = 0. सो k² - 24 = 0. 24 ट्रांसफर किया तो k² = 24. तो k² = आपका अगर 24. ओके, तो k = क्या होगा, k² = 24. सो k = क्या होगा, प्लस माइनस अंडर रूट ऑफ 24. ये 24 आप लोग इसी तरह प्लस माइनस 4×6 लिख सकते हैं आप लोग 24. ओके, लेकिन 4 का स्क्वायर रूट आता है 2, यानी कि प्लस माइनस 2√6. और प्लस माइनस का मतलब एक बार प्लस और दूसरी बार माइनस, यानी कि एक होगा आपका 2√6, दूसरा होगा -√2√6. तो रूट्स के की वैल्यू क्या आ सकती है आपकी, k = 2√6 या -2√6. सो दीज आर द टू पॉसिबिलिटीज. ओके, सो वैल्यू ऑफ के इज वी विल बी +-2√6. ओके फ्रेंड्स, सो ट्राई टू सॉल्व सच अ टाइप ऑफ प्रॉब्लम. इफ यू एनी डाउट देन यू कैन कॉन्टेक्ट मी ऑन माई व्हाट्सएप नंबर 9420439 7 8 4. सो ओके फ्रेंड्स, गुड बाय, हैव अ गुड डे.